अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू के वर्ड्स चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको एक छोटी सी लेकिन बड़ी अहम टिप बताने वाला हूँ। इस टिप की मदद से आप अपनी भी मदद कर सकते हैं। अगर कभी मुश्किल में हो या अगर कोई दूसरा मुश्किल में हो तो आप उसकी मदद कर सकते हैं। लेकिन इस टिप बताने से पहले आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। हुआ कुछ यूँ था कि मैं और मेरे उस्ताद था, तो हम दोनों गए हुए थे टूरिंग पे, घूमने फिरने गए थे ठंडियानी। तो ठंडियानी में हम दोनों वहाँ पर थे, तो वहाँ पर एक भैया में नजर आए जिनके पास YBZ DX था और काफ़ी परेशान थे। उनका बाइक मिसिंग कर रहा था, इवन फिर उसके बाद स्टार्ट भी नहीं हो रहा था। उनके साथ उनकी मिसेस भी थी और वो बड़े परेशान थे। तो मैं और मेरे उस्ताद हम दोनों उनके पास गए। तो मेरे उस्ताद ने बाइक की जब साउंड सुनी फिजिकली, तो उनको अंदाज़ा हो गया कि फ़िल्टर का मसला है। तो एयर फ़िल्टर उस बाइक का असल में चौक हो चुका था। अब वल्लाह आलम उन्होंने ट्यूनिंग नहीं करवाई थी, ये क्या मसला था, लेकिन फ़िल्टर उनका चौक था। तो मेरे उस्ताद ने एक छोटा सा काम किया और उसके बाद उनका मसला फ़ौरी हल हो गया। वो था टेम्प्रेरी, लेकिन मसला हल हो गया। उन्होंने सिंपली ये किया कि उन्होंने होस प्लग, जो आपको नज़र आ रही है सामने, इसको खींचा और बाहर निकाल दिया। इसके ऊपर छोटा सा क्लिप लगा होता है, आप देख सकते हैं। इसको प्रेस करेंगे, नीचे खींचेंगे तो ये बासानी बाहर आ जाती है। अब ये जिस नोज़ल में फिट होती है, ये एयर फिल्टर बॉक्स अटैच होती है और एयर फिल्टर का जो बॉक्स है ये एयर फिल्टर को बाईपास हो जाता है। यानी इसकी जो नोज़ल होती है एयर फिल्टर के पीछे जो बॉक्स है उससे अटैच होती है। तो इससे होता है कि जो एयर फिल्टर है वो बाईपास हो जाता है, नीचे से एयर डायरेक्ट सक होती है और नोज़ल भी छोटी है तो उतना ज़्यादा मसला भी नहीं होगा। ये टेम्प्रेरी सोल्यूशन के लिए था ताकि वो शहर पहुँच जाए और शहर जाके फिर वो नया एयर फिल्टर लगा दें। तो इसको उतारने से सिंपली उनकी बाइक जो थी वो ठीक हो गई, जो मिसिंग वगैरह थी वो ख़त्म हो गई। लेकिन ये शॉर्ट टर्म सोल्यूशन था, लेकिन बड़ा छोटा सा और शॉर्ट टर्म सोल्यूशन था और वो बआसानी फिर शहर पहुंच गए और वहाँ पर उन्होंने अपने फिर फ़िल्टर चेंज कर दिया। तो उनके बाइक का जो मिसिंग का मसला था, उनकी जो बाइक खड़ी हो गई थी वहाँ पर, वो मसला हल हो गया। तो कभी आपके साथ भी ऐसा हो, एयर फ़िल्टर चौक हो जाए किसी भी वजह से, या किसी और बंदे का ऐसा मसला हो, तो आप सिंपली इसको उतारिएगा। तो इससे हवा डायरेक्ट वो खींचेगा और बाइक इतना होगा कि आप अनकरीब किसी मैकेनिक शॉप तक जा सकते हैं और एयर फ़िल्टर आप चेंज करवा दें। इसको लॉन्ग टर्म यूज़ नहीं करना, क्योंकि एयर फिल्टर एयर क्लीन करता है, तो ये डायरेक्ट यहाँ से जो एयर होती है वो खींचता है, तो उसमें डस्ट वगैरह भी होती है। तो थोड़ी देर के लिए करना पड़ जाए मजबूरी में तो कोई मसला नहीं है। अब आपके जहन में भी सवाल है कि ये होस प्लग क्या चीज़ होती है, इसकी ज़रूरत क्या होती है, तो उसके बारे में मैं डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो उसको आप देख सकते हैं और आपको समझ आ जाएगी कि होस प्लग का मकसद क्या होता है एयर फिल्टर बॉक्स के साथ। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए मालूमाती साबित हुई। कि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, के वर्ड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। अपना और दूसरों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।